अध किलोमीटर कहीकि ना मुझे 1 किलोमीटर चलई देले खरारे आमर बांफ छाड़ी गला चलो। वेलकम बैक टू द चैनल सांग मैंने तो आपण मैंने हमर पूर्व वीडियो रे देखिले जे आमे आसीथिलु 3200 सिंहासन तो वर्तमान आमे सेठू जाउचू रानी डुडुमा वाटरफॉल जोटा कि एठू सही 3-4 किलोमीटर भीतर रहउची। तो चलंतु सेठी जीवा पहुंचला पर मैं आपको देखौछु 32 सिंहासन कोन एटा घसी घसी आसीची एठी गड्डी देखि दियंतु एठू रानी डुडुमा वाटरफॉल आ 2 किलोमीटर रहउची। देखो रानी डुडुमा 1 किलोमीटर रोचे तो चलंतु पर्यटन रानी डुडुमा 100 टका 4 चकिया 50 टका। एठी हमारा पार्किंग फी रहउची 50 टका तापर चलंदो बाइक फाइक हेले 10 टका सब रहउची छोटो गाड़ी 30 टका अछि गाटा हमने ए इटा पार्किंग गेलु खाइबो मैं आसी के वर्तमान पहुंची गलु त पार्किंग रे वाओ नाइस पानी चलो। आम आसिक पहुंच जाइचु रानी डुडुमा वाटरफॉल पार्किंग रे गाड़ी एटी पार्किंग रे लगिगला आउ सेटा रहउची तार एंट्रेंस देखि दियंतु आ जेमति आपन कहले कि एटी पार्किंग 4 चकिया पई रहउची 50 टका 3 चकिया ऑटो फोटो हेले आपनकर 30 टका बाइक 10 टका लाखे रहउची एटी। तो चलंतु देरी न करी भीतर को जीवा आ वाटरफॉल देखिबा। तो देखंतु एटा होची रानी डुडुमा एंट्रेंस टा टाइमिंग रहउची 8टा रु 5:30 जाए टाइमिंग रहउची आपण जदी आसुचंती ता भीतर ही आसीबे। तो चलंतु एठू 1/2 किलोमीटर भले आपन चली के जीवा को पड़िबो। तो चलंतु देरी न करी जल्दी जल्दी जाई पहुंच जीवा वाटरफॉल पाखे रे रानी डुडुमा वाटरफॉल। 400 भितर हम 400 भितर हम आप चलिया पड़ो। आ रीत टाउटर को देखते
टाउटर को देखते चला अच्छा गोटे छोट पिला खेलने पार्क फार्क भी गोटे अच्छी तले यहाँ एंट्रांस रोचे पार्क भी आप रोचे देखते चाहिए आप छोट पिला भी चलतु अल्प बाट देखु रानी डुडुमा चिल्ड्रंस पार्क आसे एंट्रांस रोची भल स्टाइल रे गोटे कर एंट्रांस चिल्ड्रंस पार्क जीवा एंट्रांस रे केते बड़ गोटे बण मनीषर स्टाच्यू अच्छी रीत ताको डरिकी आसुनी रीत डरुचु कि ना डरनी किसी हेनी चलो ए बण मनीष को रीत डरिकी कह मुझे जीविनी वीडियो चलती आप एंट्रांस क्रॉस कर सारा पर आपन पानी साउंड शुणी आरंभ हो देख शुभुव आपन को साउंडटा पानी साउंडटा आस्ते आस्ते ए तले पानी साउंड पूरा जोर रे सुविलानी अध किलोमीटर कहीकि ना गोटे किलोमीटर चलई देले खरा रे आमर बांफ छाड़ी गला चल आसीचे जेहेतु जिनसटा एक्सप्लोर कर दे जीवा तेणु चलतु हाँ के अल्प केते बाट तो थी गले भारी देखा साउंड शुणु खाली झिंकारी झी झी झिंकारी कहला बंद हो पूरा तो आम आसिकी पहुँची गलु रानी डुडुमा वाटरफॉल रे देखु मो एटा वाटरफॉल रो गोटे साइड मेन वाटरफॉल आपन को रुहतु देखौची देखते खरा दिन कहीं वाटरफॉल रे पानी नहीं हाँ रानी दुदुमा नंबर 1 खरा पानी खसे बोधे ऊपर भी आउ गोटे वाटरफॉल अच्छी देखते गोटे वाटरफॉल यहीटा आउ गोटे वाटरफॉल किंतु खरा दिन जो टोटाली माने फुलटारे पानी आसुनी अल्प पानी ही आसुची एठी
मम्मी जाई गलानी हरी वाटरफॉल पाखक को आपण मैंने तो देखिले रानी डुडुमा वाटरफॉल। बर्तमान आमर प्लान चलती गाधेवाई भी कारण जेहेतु सकालू आप जानते आम सकालू आसीलु तेणु गाधुआ गति भी है अलरेडी 12:30 गोटे हो गला तेणु आम बर्तमान ये गाधे पड़ू बोली प्लान करूँ तेणु जदि गाधेलु आप देखा आपण को आ पूर्व आप थे आउ थे रानी डुडुमा को देखी दिंता नेचुरल ब्यूटी केते अच्छी से एंजॉय करते से ब्यूटी को। तो बापा बर्तमान गाधेया को देती पानी ठंडा अच्छी रे ठंडा मैंने बरफ मुसला जाऊ निकल मो पाली मुझे गाधे आप मो सहित जीवे भर पानी तो सांग मैंने आपण मैंने देखिले आमर रानी डुडुमा वाटरफॉल जोटा मो पछपटे अच्छी आपको दिशुथिबो। तो यही वीडियोटा आपको केमती लगिला हमको निश्चिंत कमेंट रे कहिबे। जदि भल लगी तो आम वीडियो को लाइक शेयर करेंगे और आम चैनल राकेश ब्लॉग को सब्सक्राइब करने को भूलें। तो बर्तमान यही वीडियो रे आज एतिकी थिला पुणी देखा नेक्स्ट ब्लॉग रे। आउ आमर या पर प्लान होची आमे जे एठू रिटर्न करी जिबु कोरापुट आउ आगु को जिबुनी जोटा कि थिला डुडुमा वाटरफॉल जोटा थिला सेठी को एबे आमे आउ जिबुनी। तो आमे एठू रिटर्न करी जाउछु तापरे कोरापुट आमे जिबु तापरे कोरापुट रु ऑफिशियली आमर रिटर्न जर्नी स्टार्ट हो जिवो। तो चलंतु पुणी देखा कोरापुट रे। टिल देन थैंक यू गुड बाय सांग माने।